कांग्रेस के तो पदाधिकारी या उपस्थित है अपन जानू दादा अकोट तालुके का अल्पसंख्यांक अध्यक्ष होने के नाते मैं अल्पसंख्यांक समुदाय के आखिरी घटक तक ये बात कहना चाहता हूँ कि कांग्रेस को यह पहली बार इतना अभ्यासु आदमी इतना अच्छा उम्मीदवार मिला है कि जो हमारे अकोला जिला का काया पलट कर सकता है अभी हमने जो किया है तो हमने एक अनाड़ी आदमी को अपने देश का पंत प्रधान बनाया है जिसने अगर गारोड़ी कोई अच्छा सीन बताता है कोई अच्छी तो अपने सामने कोई एटम पेश करता है तो उसमें वो हर दर्शक को ताली बजाने लगाता है मगर हमारे जादूगर ने हमारे गारोड़ी ने हमको ऐसे टाइम में ताली और थाली बजाने लगाया है कि जब हमने उसका भविष्य देखा तो एक बाप की अर्थी को बेटा छोड़कर भाग रहा है नदियों के अंदर लाशों को बहाया जा रहा है और जो आदमी अपना गांव छोड़कर पैसा कमाने के लिए रोजगार कमाने के लिए बाहर गया था जब वो लौट कर वापस आता था तो उसको लेने के लिए उसके परिवार के लोग उसको स्टेशन पर उसका स्वागत करने जाते थे तो हमने ये देखा है कि जब कोरोना काल में वो वापस आया तो उसको गाँव में भी आने नहीं दिया गया उसके लिए गाँव का धर का दरवाजा बंद कर दिया गया उसको बाहर लिया कर आठ दस दिन के लिए गोलियां देकर उसको मेहमान बनाकर वहां पर रखा गया उसको गांव का नागरिक माना नहीं गया तो ऐसे पंत प्रधान के लिए हमने ताली बजाई थाली बजाई और हमको मिला क्या इसके लिए लोगों ने सावधान रहना चाहिए और एक पढ़े लिखे डॉक्टर को यहाँ का खासदार बनाकर एक बार संसद में भेजना चाहिए मैं इसी विनंती करता हूँ कई नवयुवक सुधा अपने सोबत है क्या संग नवयुवकांसाठी अभयदादा एक प्रेरणास्त्रोत आहे कारण की आज युवा पिढीला जिथं तिथं भ्रमित करून ठेवलेलं आहे या सरकारने रोजगाराच्या संदर्भात फक्त थापाच सरकार आणि थापा मारून गॅरंटीचा वादा देऊन दिलेला आहे आताही तेच वाटत आहे या युवा पिढीला की हे थापाचं सरकार आहे आणि थापाचीच गॅरंटी देऊन आहे दुसरी कमची गॅरंटी नाही आहे या मतदारसंघामध्ये आदिवासी समाज बहु भरपूर प्रमाणात आहे आणि या युवा पिढीसाठी या आदिवासी भागातल्या युवा पिढीसाठी आतापर्यंतच्या लोकप्रतिनिधींनी कोणताच प्रश्न मांडलेला नाही परंतु अभयदादा पाटील यांनी अशी गवाई दिली आहे की युवा पिढींना न्याय देऊन त्यांना रोजगार हाती देण्याचं कार्य करणार याची मला असं त्यांच्या बोलण्यातून शाश्वती वाटत आहे आणि विश्वास वाटत आहे तसेच आपल्या सोबत आहेत शिवसेनेचे काही कार्यकर्ते आपण त्यांच्याकडून जाणून घेऊ काय सांगणार दादा आपण एवढा मोठा पाठिंबा आज अभयदाना दिलेला आहे आपल्या पक्षाकडून काय सांगणार त्या संदर्भात आपण आज जो हमको उद्धव साहब ने जो आदेश दिया सभी मुस्लिम समाज इस बार सब उद्धव अब पाटिल के साथ में है और हमें जो आज उद्धव ठाकरे साहब ने जो आदेश दिया मुस्लिम समाज सब साथ में जुड़ गए हैं पहले हिंदुत्वा के नाम पर जो वोट मांगती बीजेपी ये हिंदुत्वा खत्म हो चुका है और अब जो भी अगर अब मुस्लिम कार्यकर्ता सब जो भी ये भी कहना है हैं महाविकास आघाड़ी इंडिया गठबंधन के साथ में रहेंगे और इस बार जो आज आकुल आकोलाकोट की जो बात किया सर ने जो बात बताया धीरज भाव निंगाड़े ने बताया सगराम भैया ने बोले ये बिल्कुल सही बात है दस साल से मुसीबत झेल रही है सभी लोग रास्ते पर उतर रहे मगर किसने ने किसी सुना नहीं और आज तमाम लोगों की यही ख्वाहिश है एक का स्वादा दादा अभा दादा इस बार सभी मुस्लिम समाज अभाय दादा के साथ में रहेंगे और जो आज हमारे अभय वाडिल के साथ में जो पिए हैं उन्होंने हमको बताया तो बोले हम साथ में हैं वडिल समाज सब अभय दादा के साथ में है तुम बोले सिर्फ साथ में रहो और उन्होंने कहा कि तुम वंचित कर रहाएंगे कि हमने उनको बताया कि इस बार वंचित का कुछ नहीं चलने वाला है सब पता है उनको युवती करने का बाद बोला गया बार बार पांच जगह सीट दिए एक अजीत पवार जिसके पास चालीस आमदार थे उनको सिर्फ चार चार दिया गया चार सीट मिली है लोकसभा की और ये इनके पास एक आमदार नहीं उनको बोला गया कि आपको चार जगह देते हैं पांच जगह देते हैं उन्होंने नहीं बैठे इसलिए मैं सभी मुस्लिम समाज को मेरा मैसेज देना चाहता हूँ कि सभी मुस्लिम समाज इस बार अभय दादा को वोट देकर निश्चित तौर से शहीद पढ़ाने जो बताया अकोला में कि तीन लाख वोट हम अभय दादा को डालेंगे परमान से हम सभी लोग मुस्लिम समाज आकोटपुरम संघ मुस्लिम समाज अवैध जाधव को वोटिंग करेगा ये मेरा कहना है मेरे दो शब्द खतम करता जय हिंद जय महाराष्ट्र निश्चितच आपल्याला सांगितलं की शिवशनेचे काही कार्यकर्ते त्यांनी सांगितलं की आपण त्यांच्या सोबत आहे इंडिया न्यूज